दोस्तों इस वक्त हम एक इंतहाई खूबसूरत और ज़बरदस्त पोल्ट्री फार्म में मौजूद हैं। आप देख सकते हैं बड़ी ही ज़्यादा तादाद में बहुत ज़्यादा यहाँ पे मुर्गियाँ मौजूद हैं और इधर एक जो है टर्की बर्ड भी नज़र आ रहा है, ये देखें। और इस फार्म पे जो है बत्तखें, ये बत्तखें भी बड़ी खूबसूरत हैं। तो यहाँ पर जो है एक दोस्त मौजूद हैं, उनसे मुलाकात करते हैं, सारी डिटेल लेते हैं, फिर इंशाल्लाह आपसे इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं। एक भाई यहाँ पर मौजूद हैं दोस्त, माशाल्लाह। ये देखें जी, पानी के डब्बे भरे जा रहे हैं मुर्गियों के लिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है भाईजान, ठीक हैं? क्या नाम है आपका? साजिद हमीद। साजिद हमीद। साजिद हमीद साहब, माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त आपने पोल्ट्री फार्म बनाया हुआ है। ये आपका अपना है? जी ये मैं हम मुलाजमत करता हूँ। अच्छा, मुलाजमत करते हैं हमारे। अच्छा। तो ये माशाल्लाह इतनी ज़्यादा तादाद में जो मुर्गियाँ हैं, ये किस आप जो है मकसद के तहत पाल रहे हैं? ये है पोल्ट्री फार्म। अच्छा जी। तो हम पाल रहे हैं इन्हें अंडों के लिए, एग्स के लिए। मतलब अभी सर्दियों का मौसम आने वाला था इसलिए। तो भाईजान हमें विज़िट करवाएंगे ज़रा, हैं आज? तो माशाल्लाह भाई हमारे साथ हैं। तो ये अभी कितने महीने की है ये जो मुर्गी है इस वक्त? तो 3 महीने की है। 3 महीने की हो गई है। तो आप कितना अर्सा हो गया इनको पालते हुए? 3 महीने। 3 महीने हो गए। तो आपने कितने का ये एक पीस लिया था अंदाज़ा? 30 हो गए। अच्छा माशाल्लाह। तो ये आपको अंडे कब से देने लगेंगे ये? अंडे ये 1 माह और लेट है, बस तो अगले महीने से अंडे शुरू हो जाएंगे। तो इनकी देखभाल में तो बड़ी मेहनत करनी पड़ती है जी। अंदर जा सकते हैं हम? अंदर आ जाए, चलें। माशाल्लाह देखें जी, हर तरफ मुर्गियाँ ही मुर्गियाँ हैं। और ये किस नस्ल की हैं? ये है गोल्डन मिस्री। अच्छा जी। और RIR। ठीक है जी। ये टर्की बर्ड है? ये टर्की बर्ड। अच्छा, ये फुल मतलब तैयार है या अंडे देते हैं। अंडे देते हैं? ये नर है। माशाल्लाह। मादी? मादो बाइट। अच्छा जी। तो ये कितने का आपको जोड़ा मिला होगा? ये हमें मिला था 10,000 की। 10,000 कुछ रुपए का। अच्छा, तो ये आप बताएं कि इनकी देखभाल करने के लिए क्या क्या जो है ना काम करना पड़ता है? आपके सामने मिला। मतलब आप इनको, हाँ जी, दिन रात मेहनत तो है माशाल्लाह। हाँ जी। तो ये दाना वगैरह डालते हैं ऐसे? ये फीड है। अच्छा जी। हाँ जी। तो और मिक्स दाना डालते हैं। अच्छा जी। तो अब ये देखें जी, ये इनके घर बने हुए हैं अंडों के लिए ऐसे? अच्छा जी माशाल्लाह। ये देखें जी, ये बने हुए हैं। ये भी आपने जो फार्म है रेंट पे लिया होगा ना? क्योंकि काफ़ी अर्सा पहले मैं यहाँ से गुजरता था ना, ये खाली पड़ा होता था। हाँ जी। तो ये उस तरफ वाली मुर्गियाँ बंद हैं अभी? वो हाँ जी। लेट है वो उनसे भी। अच्छा। हाँ जी। तो ये आपने इनको एक वक्त के तहत? वो भी तैयार होंगी फिर मिक्स। अच्छा, वो कितने महीने की हैं? वो अभी है 1.5-2 माह की है। अच्छा दोस्तों, अभी आपको वो भी दिखाते हैं। तो ये भाईजान आप टाइम के टाइम निकालते हैं इनको? हाँ जी। अच्छा, ये मतलब किस वक्त निकालते हैं? अभी सुबह 6 बजे से लेकर 7 बजे तक 1 घंटा इन्हें ना घूमने फिरने के लिए बाहर, है ना? उधर हवा वगैरह लग जाए। अच्छा, इनमें आप नर भी हैं, है ना? नर भी है, मादा भी। तो ये आप ये बता दें कि एक मादा के लिए मतलब कितनी मादा के लिए एक मुर्गा रखा हुआ है? अभी इन मुर्गों को तकसीम मतलब हम सेल करने हैं मुर्गों को। अच्छा। कुछ चंद एक रखेंगे, बाकी सेल कर देंगे। अच्छा, जब ये मुर्गियाँ अंडे दे देंगी, मेरे ख्याल में आप इसको बेहतर जानते हैं, ये जो मुर्गी है ये डेली बेस पे अंडा देती है? जी जाहिर बात है, डेली बेस। क्योंकि वो आपने ली भी इसलिए ताकि डेली अंडा, मतलब डेली एक अंडा देगी एक मुर्गी। ठीक है। तो कितने का आप अंडा सेल करते हैं? अभी फर्स्ट हमारा सीजन है ये। अच्छा, आपने पहले नहीं रखी थी? पहले कभी नहीं, फर्स्ट टाइम। अच्छा, फिर इनकी वैक्सीन वगैरह भी होती है ना? वैक्सीन हुई है टोटल। अच्छा, अभी तक आपको कोई दिक्कत आई है इनको पालने में? नहीं, अभी तक तो नहीं है कोई मतलब कोई मुर्गी अल्लाह ना करे मर गई हो? हाँ जी, ऐसा होता है। अच्छा। हमारी आती है, फिर अल्हम्दुलिल्लाह कंट्रोल कर लेते हैं। आपको उस वक्त से पहले जो ना आपको पता चल जाता है? हाँ जी। अच्छा माशाल्लाह। तो आप ये मुर्गा बेचेंगे तो मुल्तान में कोई बंदा आपसे लेने आए बाजार से बाहर याद दे देंगे? अभी तो नहीं है, मतलब जब भी महीने डेढ़ तक, है ना? वो तो सेल करेंगे। अच्छा जी। तो ये दोस्तों आप एड्रेस भी बताएंगे, डायरेक्ट आप यहाँ से आके महीने बाद अंडे भी ले सकते हैं और आपके आंखों के सामने सब कुछ है। इधर भाई ने बताया कि कुछ मुर्गियाँ आपको दिखाते हैं जो अभी तैयार नहीं हैं। हाँ, ये बिल्कुल वाकई छोटी हैं। तो इनको बाहर निकालते हैं आप सुबह? वाह जी वाह। और उस तरफ भी अभी वो तैयार नहीं है मुर्गियाँ? अच्छा, उनको हम जा सकते हैं उस तरफ? हाँ जी। तो उस तरफ से जाके जाली से ज़्यादा उनको बना लेते हैं। माशाल्लाह। ये देखें जी, बहुत प्यारा सिस्टम है। देखें जी, ये मुर्गियाँ बहुत खूबसूरत हैं। तो भाई हमारे साथ हैं, हमें सारी इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, डिटेल दे रहे हैं, इनकी मेहरबानी है। टर्की बर्ड भी अभी हमने देखना है। ये दोनों जोड़ा जी खड़ा है, आप देख सकते हैं। अच्छा, इनकी पहचान उसकी वो बड़ी कलरी है नीचे, है ना?
और जो नर है मादा। अच्छा, इसका अंडा आप सेल करते हैं या? अंडा हमने अभी जब दिया था हमने सेल नहीं किया। अच्छा, तो इसका बच्चा निकलवाना चाह रहे हैं ना? हाँ हाँ, मतलब इसकी आपके पास बढ़ जाए। ये बतख हैं, ये काटेंगे तो नहीं? माशाल्लाह माशाल्लाह, वाह जी वाह। ये तो कुछ दिनों के नहीं है? हाँ जी। कितने मतलब अंदाजा दिन का ये? 15-20 दिन। ये आपने खुद निकलवाए हैं या लिए हैं? नहीं लिए थे हमने। अच्छा, ये आपको पर पीस कितने का मिला है? ये मालूम नहीं। अच्छा, मतलब आपको वो जो है ओनर उनको बताओ। हाँ जी। आप फिर अकेले इन सबको टैकल नहीं, करें? मेरे साथ और भी हैं 2 पुलिस तो। अच्छा माशाल्लाह। तो ये जी देखें जी, इनकी कड़ी जो है निगरानी के लिए आगे रास्ता बंद किया हुआ है, बाहर ना आ जाएं। और देखें ये पाला, ये बहुत अच्छा बिजनेस है आज के दौर में। कैसे आप जो है माशाल्लाह यंग हैं, नौजवान हैं, तो आज के दौर में नौकरी के हिसाब से तो नहीं हालात है ना जॉब के? बिजनेस करना चाहिए बंदे को, है ना? वक्त था। अच्छा, ये जो है ये बतखें, इनकी भी इकसाम होती हैं? ये किस किस्म की हैं? नस्ल की मतलब है? पता है? इस जगह का रेंट पता है आपको कितना पे करते हैं? आ रही है भाई, कैमरा है ना, नया बंदा आ गया शायद इसीलिए, है ना? आपको तो जानते हैं माशाल्लाह। देखें दोस्तों, मुर्गियाँ एंजॉय कर रही हैं। यहाँ पे कितनी देर आप इनको छोड़ेंगे बाहर? मगरिब का अज़ान होते बंद कर देंगे। तो ये बकरियाँ से डर के भी भाग रही हैं। देखें, ये देखें जी माशाल्लाह, बहुत प्यारी जगह है सड़क किनारे। तो ये अपना एड्रेस तो बता दें। ये अवान चौक है। अवान चौक हेड मोहम्मद वाला बाईपास रोड ऐसे जी? हाँ जी। अवान चौक से लेफ्ट साइड पे होंगे तो फिर ये लेफ्ट साइड से जो सड़क जो है एमडी चौक की तरफ जाती है ना, MD चौक उस पे जी आप 1 महीने के बाद यहाँ से देसी अंडे दोस्तों खरीद सकते हैं। और आप मुर्गे भी खरीद सकते हैं देसी, ऐसे है ना? जब वो बेचने के काबिल होंगे तो इन अंडे उसका इरादा होगा मुर्गे का तो बताएंगे। हाँ जी। अच्छा जी माशाल्लाह, ये देखें जी, जब ये रेट तो अभी आप नहीं बता सकते या है कोई? रेट अभी फिर आप इसको करेंगे, हैं जी? फीस हाँ जी, ऐसा कुछ अभी डिसाइड नहीं किया। अच्छा, ये आपके अंदाजे के मुताबिक ये टोटल इस वक्त कितनी मुर्गी है इस वक्त? 7,500। 7,500 मुर्गी दोस्तों, माशाल्लाह 7,500 मुर्गी। और 7,500 मुर्गी को टैकल करना, पालना कोई आसान बात नहीं है। मुझे तो बड़ी प्यारी लग रही है, और ये और भी खूबसूरत हो जाएंगे। इनकी अभी दुम में, ये दुम काफ़ी, इनके दुम नहीं है, मुझे लगते हैं आपस ये आपस में लड़ के, है ना? तो भाई ये कह रहे हैं कि आपस में लड़ के ये एक दूसरे के दुम को भी काट देते हैं। तो माशाल्लाह ये देखें इंजॉय कर रही हैं। फिर इनको अंदर बंद कर देंगे। तो इनकी सफाई कितने दिनों बाद होती है अंदर? हफ्ते बाद भाई, हफ्ते के बाद? 3 दिन बाद भी, हफ्ते बाद भी, हफ्ते बाद तो। अच्छा, वो सुना मैंने, वो कूड़ा भी बिक जाता है ना? हाँ जी, पूरा बिकता है। अच्छा, वहाँ सेल हो जाता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपने एंजॉय किया होगा, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिली होगी। जो लोग ये बिज़नेस करना चाहते हैं, कारोबार करना चाहते हैं, उनके लिए ये एग्जाम्पल है। और जो है सर्दियों का मौसम आने वाला है, इंशाल्लाह आपको जो देसी अंडे खाने को मिलेंगे। ये देख लें कि ये खुली जगह है। ये सिर्फ इनको ये नहीं है कि अंदर खुराक डाल दी बनी बनाई, ये बाहर आपके सामने चुग चार रही हैं। ये देखें फिर रही हैं, सब्जी वगैरह जो सब कुछ पता है। और ये भाई कह रहे हैं कि इनको सब्जियां वगैरह हमें जो चीज़ मिलती है इनको डाल देते हैं। वो बल्कि मैंने आपको दिखा भी देता हूँ, वहाँ कद्दू, जो कद्दू है ना, कट्टे पड़े हैं, खा रहे हैं। ये नहीं कि ये सिर्फ जो है बाजार की खुराक पे तैयार हुआ हुआ अंडा होगा या मुर्गी होगी। ये जनाब ये देखें सब्जियां, हर चीज़ यहाँ पे देखें फिर रही हैं, खा रही हैं। एक तो बदबू मुझे देख के ना इधर आने लग जाती हैं। ये देखें, ये कद्दू कट्टे पड़े हैं जी, तो ये खा रही हैं माशाल्लाह। इनका अंडा भी ऐसे वेट वाला और सेहतमंद होगा। तो ओपन जगह, ओपन माहौल है यहाँ पे, जो है खुली जगह पे इसलिए रखा हुआ है ताकि मुर्गी सेहतमंद भी रहे। जब मुर्गी सेहतमंद होगी तो अंडा भी सेहतमंद देगी। हाँ जी। तो उम्मीद करता हूँ आपको हमारी ये वीडियो जो है पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, कमेंट कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।